अमेज़न के जंगल में अगर ऐसी आवाज़ सुनने में मिले तो चलो भागने में फायदा है दोस्तों। चलो जानते हैं क्या है वो। किसी बड़े से जहाज पर समुद्र में जा रहे हो और अचानक ओ तेज आंधी आ जाए और आपको ये आवाज मौसम में सुनाई दे, ऐसी आवाज़। तो तुरंत वहां से भाग जाओ, दोस्तों क्योंकि इस लाइक और आवाज के पीछे एक सब्सक्राइब कर बहुत ही बड़ा दीजिए, दानव छुपा क्योंकि है वीडियो जो तो एक यार ही आप झटके में देखते हो आपका पूरा तो जहाज निगल लाइक और सकता है। सब्सक्राइब नंबर नहीं टू, करते हो। जब समुद्र में कुछ स्कूबा मैं ड्राइवर्स घूमने रोज गए ऐसे ही तो इस अपलोड आवाज ने करता हूँ उनकी चीख कभी ना निकाल दी, कभी, तो आप लोग जितने देखते हो जिससे वो सब्सक्राइब एकदम से करेंगे वहां से भागे। बाद तो में मैं पता चला कि ये एक ब्लूप की आवाज थी। नंबर थ्री वाला जानवर जिसकी आवाज सुनने के बाद शार्क की भी फटती है, वो सुनने से पहले अगर आप वाह कोई गंदे देखो शार्क नहीं शार्क तो वीडियो को लाइक की भी करके चैनल को सब्सक्राइब करो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, कोई गंदा शार्क नहीं। नंबर थ्री, ये जानवर पानी के अंदर 2 घंटे तक अपनी सांस रोक सकता है और इसके अंदर 40 हाथी भी वेरी आसानी से नाइस समा सकते हैं। ये रही इसकी गुड। आवाज। इनमें से आपको कौन सी ओ डरावनी मेरे को आवाज तो लगी कमेंट्स में मीडियम बताओ। वाली